हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम एक बोटनिक ब्लाउज का डिजाइन बनाना सीखेंगे। बट उसके पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए गाइस, अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे ब्लाउज की लंबाई 13.5 लिया है। शोल्डर और आर्मल दोनों मैंने 5.5 लिया है। ब्लाउज का चेस्ट का चौड़ाई मैंने 9.5 लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ, नीचे से भी मैं 3 इंच ले रही हूँ। अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स बना लूंगी। अब उस पर मैं इस तरह का बोट नेक का शेप दे दूंगी। अब गले की टोटल लंबाई मैं यहाँ पे 9.5 इंच ले रही हूँ और यहाँ से भी मैं 3 इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे भी मैं एक छोटा सा बॉक्स बना लूंगी। अब गाइस देखिए, मैंने इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप दिया है। अब मैं इसको अच्छे से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे अस्तर वाले पार्ट की कटिंग कर ली है। मैं मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लूंगी। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दोनों पार्ट की कटिंग कर ली है। चलिए मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
तो देखिए गाइज हमारा ब्यूटीफुल सा बोट नेक ब्लाउज का डिजाइन बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।